बच्चों का खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, खबरनामा। رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله درود پاک کی فضیلت اللہ پاک کے آخر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مسلمان جب تک مجھ پر درود پاک پڑھتا رہتا ہے رشتے اس پر رحمتیں بھیجتے رہتے ہیں اب بندے کی مرضی ہے کم پڑے یا زیادہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیارے بچوں اور کڈس مندی چینل کے ناظرین ہمیں ایک دوسرے سے نرمی سے پیش آنا چاہیے چھوٹے بہن بھائیوں یا کوئی اور کسی پر بھی بلا وجہ سختی نہیں کرنی چاہیے کسی کو سمجھاتے وقت بھی چیخنے چلانے کے بجائے نرمی اور محبت سے سمجھانا چاہیے کسی کا غلطی سے دھکا لگ جائے یا کوئی پیر پر چڑھ جائے تو غصے میں برا بلا بولنے کے بجائے معاف کر دینا چاہیے پیارے بچوں اور کڈس مندی چینل کے ناظرین چلیے اب ہم شروع کرتے ہیں اپنے خبرنامے کو اور سب سے پہلے سنتے ہیں ہیڈ لائن بچوں کا خبرنامہ فیضان آن لائن اکیڈمی لائی عربی گرامر کورس بتائیں گے آپ کو دنیا کے سب سے چھوٹے پرندے کے بارے میں ناٹ ڈیسک مدنی مذاکر کی اپڈیٹ عرس مبارک اور سیکھیں گے ننے استاد سے اچھی اچھی باتیں ہیڈ لائنز آپ نے جانی اور اب ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں فیضان آن لائن اکیڈمی کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ سائم بھائی ہمیں کیا اپڈیٹ دے رہے ہیں بچوں کا خبرنامہ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین زبان اللہ پاک کی نعمت ہے کہا جاتا ہے نئی زبان سیکھو اور نئی روح حاصل کرو ایک نئی زبان سیکھنے سے علم میں اضافہ ہوتا ہے نئی زبان سے نیا انداز اور نئی چیزیں سیکھنے اور جاننے کو ملتی ہیں یوں تو تمام زبانیں لائق احترام ہیں لیکن عربی زبان کو خاص اہمیت حاصل ہے عربی سیکھنے سے ہمارے لیے قرآن پاک اور حدیث پاک کو سیکھنا اور سمجھنا آسان ہو جاتا ہے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین فیضان آن لائن اکیڈمی بچوں میں عربی زبان کو عام کرنے کے لیے عربی گرامر کورس کے نام سے ایک زبردست کورس پیش کر رہا ہے اس کورس میں معیاری عربی سیکھنے کے لیے عربی گرامر کے چند اصول کورس میں شامل کیے گئے ہیں جن سے آپ کو عربی کی سمجھ بوجھ حاصل ہوگی صرف 3 ماہ میں اور روزانہ 30 منٹ کی کلاس سے آپ عربی زبان کے بارے میں بہت کچھ سیکھ پائیں گے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین یہ عربی کورس 2 زبانوں یعنی اردو اور انگلش زبان میں کرایا جا رہا ہے اب آپ کا سوال ہوگا کہ کس عمر کے بچے یہ کورس کر سکتے ہیں تو آپ کے سوال کا جواب ہے 12 سال سے زائد عمر کے بچے اور بچیاں اس کورس کو کر سکتے ہیں اور ہاں داخلے جاری ہیں آپ خود بھی اس کورس کا حصہ بنیں اور اپنے دوستوں کو بھی اس کی دعوت دیجئے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماشاءاللہ سبحان اللہ اس کے ساتھ ہی چلتے ہیں دار المدینہ کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ مصطفیٰ بھائی ہمیں کیا بتا رہے ہیں بچوں کا خبرنامہ قومی نصاب کے تحت تیار کی گئی دار المدینہ انٹرنیشنل یونیورسٹی پریس کی 11 کتابوں کو منظوری مل گئی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین الحمدللہ دار المدینہ انٹرنیشنل یونیورسٹی پریس کی سیکنڈری کلاسز کی 11 کتابیں پاکستان کے قومی نصاب کے تحت منظور ہو چکی ہیں ان میں اسلامیت کی درسی کتب کا سلسلہ راہ اسلام روشن سفر اردو سلسلہ یونیک میتھمیٹکس اور اسمارٹ آئی سٹی کی کتابیں شامل ہیں واضح رہے کہ پاکستان میں قومی نصاب یعنی نیشنل کریکولم کے نفاذ کے بعد پچھلے سالوں میں دار المدینہ انٹرنیشنل یونیورسٹی پریس کی پری پرائمری اور پرائمری کی 70 نصابی کتب پنجاب کریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ یعنی PCTV سے منظور ہو چکی ہیں ان میں اردو خوشخطی واقفیت عامہ اور ڈائنامکس انگلش کی کتابیں بھی شامل ہیں نیز یہ درسی کتابیں دیدہ زیب ٹائٹل معیاری کاغذ اور بہترین پرنٹ سے مزین ہیں پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین دار المدینہ انٹرنیشنل اسلامک اسکول ایجوکیشن سسٹم کا ایک اہم ڈپارٹمنٹ دار
दारुल मदीना इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी प्रेस गुज़िश्ता सालों में 150 से ज्यादा दर्सी किताबें शाया कर चुका है। ये किताबें दारुल मदीना इंटरनेशनल इस्लामिक स्कूल सिस्टम और फैजान इस्लामिक स्कूल सिस्टम के अलावा दीगर प्राइवेट तालीमी इदारों में भी पढ़ाई जा रही है। इन दर्सी किताबों की तैयारी में बच्चों की नफ्सियात और उनकी ज़हनी सतह को मलहूज रखा गया है। तलबा की ज़हनी और जिस्मानी नशोनुमा की बेहतरी के लिए दीनी अखलाकी ज़हनी तालीमी अदबी और जिस्मानी सरगर्मियाँ खुसूसियत के साथ शामिल की गई है। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, मस्कूरा किताबों की एक खास बात यह है कि माहिरीन के ज़ेरे निगरानी तैयार होने के बाद उलमा बोर्ड इन तमाम कुतुब पर नज़रसानी करता है, जिसमें इन कुतुब को अकायद, कुफ्रिया इबारात, अखलाकियात और फिकही मसाइल वगैरह के हवाले से हत्तुल इम्कान चेक किया जाता है और इस बात का बगौर जायजा लिया जाता है कि इन कुतुब का मतन, तस्वीर और कोई भी सरगर्मी इस्लामी तालीमात और रिवायत के मुनाफी ना हो। दावत इस्लामी के जिम्मेदारान अपने इलाकों के स्कूल्स में इन कुतुब को लगवा कर उम्मत मुस्लिमा के नौनिहालों की बेहतरीन तरबियत में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। किताबें हासिल करने के लिए 03132626037 पर राब्ता किया जा सकता है। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाल्लाह, बहुत खूब। इसके साथ ही चलते हैं स्पेशल रिपोर्ट की जानिब। बच्चों का खबरनामा मैं हूँ फहद और आज मैं आपको स्पेशल रिपोर्ट सेगमेंट में वेलकम करता हूँ। प्यारे बच्चों, आज हम अल्लाह पाक के पैदा किए हुए परिंदों में से ऐसे परिंदे के बारे में आपको बताएंगे जो चिड़िया से भी छोटा है। बच्चों, हमिंग बर्ड दुनिया का सबसे छोटा परिंदा है। ये परिंदा माइग्रेटरी बर्ड्स यानी हिजरत करने वाले परिंदों में आता है। आपके करीब किसी भी ग्रीन फील्ड्स में हमिंग बर्ड नजर आ सकता है। ये हिजरत करते वक्त रेवड़ यानी झुंड में नहीं उड़ते बल्कि अलग जाते हैं और एक दिन में 20 घंटे या 800 किलोमीटर तक सफर करते हैं। माशाअल्लाह, बच्चों यानी हमिंग बर्ड मक्का से मदीना पहुंचकर वापस भी आ जाए। इनके विंग्स यानी पर लंबे होते हैं और पट्टे मजबूत होते हैं। ये किसी भी सिम्त या डायरेक्शन में उड़ सकते हैं, यानी ऊपर नीचे दाएं बाएं आगे और यहां तक के पीछे की तरफ भी। बच्चों, दुनिया में अब तक 320 किस्म के हमिंग बर्ड्स दरियाफ्त हो चुके हैं। बच्चों, इनमें सबसे लार्जेस्ट यानी सबसे बड़ा जाइंट हमिंग बर्ड है जो सिर्फ और सिर्फ 8 इंच तक होता है। सबसे छोटी नस्ल बी हमिंग बर्ड है जिसका साइज 5 सेंटीमीटर या 2 इंच के करीब होता है। हमिंग बर्ड की बीक यानी चोच 4 इंच तक हो सकती है। बच्चों, इनका एग आधे इंच से भी कम साइज का होता है। हमिंग बर्ड अपने परों को तेज घुमाने की वजह से एक ही जगह पे रुक भी सकते हैं और लटक भी सकते हैं। बच्चों, कहा जाता है कि हमिंग बर्ड फूलों से मीठा नेक्टर चूसता है अपने वजन के बराबर। कभी कभी ये इंसेक्ट्स भी खाते हैं। बच्चों, इनका वजन क्या आपको पता है कितना होता है? सिर्फ और सिर्फ 2 ग्राम से लेकर 24 ग्राम। हमिंग बर्ड का नाम इसके परों को तेजी से घुमाने पर आने वाले हमिंग साउंड की वजह से रखा गया है। अल्लाह पाक की कुदरत से ये परिंदा अपनी चोंच के जरिए मुख्तलिफ पौधों में फल फूल और ग्रोथ की वजह बनता है। जज़ाकअल्लाहु खैर व सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह, बहुत आला। इसके साथ ही चलते हैं मदनी मुज़ाकरे की तरफ और देखते हैं कि आज हमारे पास मदनी मुज़ाकरे के हवाले से क्या अपडेट्स हैं। बच्चों का खबरनामा मदनी चैनल का सबसे स्पेशल और फेमस प्रोग्राम है मदनी मुजाकरा, जिसमें प्यारे प्यारे मुर्शिद करीम अमीर अहले सुन्नत खुद मौजूद होते हैं और प्यारे प्यारे मुर्शिद अमीर अहले सुन्नत से किए हैं मुख्तलिफ सवालात और अमीर अहले सुन्नत देते हैं उनके प्यारे प्यारे जवाबात। मदनी मुजाकरे में बहुत सारे लोग फैजान मदीना में हाजिर होकर मुर्शिद करीम की ज्यारत करते हैं और सुनते हैं मदनी मुजाकरा और बहुत सारे लोग मदनी चैनल के जरिए भी मदनी मुजाकरे में शिरकत करते हैं और सीखते हैं प्यारी प्यारी दीनी बातें। मदनी मुजाकरा हर एक को देखना चाहिए क्योंकि इसमें होती है सबके लिए इल्म की बातें, चाहे वो बच्चे हों या बड़े। जी हाँ, मदनी मुजाकरे में अमीर अहले सुन्नत से सवालात होते हैं जिनके जवाब अमीर अहले सुन्नत बहुत ही प्यारे और अच्छे अंदाज में देते हैं। जैसा कि मदनी मुजाकरे में अमीर अहले सुन्नत से एक सवाल हुआ, जुमुआ की क्या फजीलत है, तो अमीर अहले सुन्नत ने बहुत ही प्यारे और अच्छे अंदाज में जवाब देते हुए इरशाद फरमाया, जुमुआ रहमत और बरकत वाला दिन है। इसकी एक नेकी 70 नेकियों के बराबर है। आप भी इस तरह की मजीद प्यारी प्यारी बातें मदनी मुजाकरे में शिरकत करके सुन सकते हैं और जो बच्चे मदनी मुजाकरे में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर अपनी वीडियोस भेजकर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी मुज़ाकरे की अपडेट के बाद बारी है नाट डेस्क की। जी जान भाई, आज आप कौन सा कलाम सुना रहे हैं? जी, मैं आपको और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन को एक जबरदस्त कलाम सुनाता हूँ। कलाम का नाम तो बता दें। फिजान भाई, हमारा पसंदीदा प्रोग्राम सुनो समझो सीखो में बहुत ही खूबसूरत अंदाज में कलाम खाक मुझ में कमाल रखा है, हमारे नाथवा भाई ने पढ़ा है। आइए मिलकर सुनते हैं। बच्चों का खबरनामा ए अल्लाह
मर जाता
चलिए चलते हैं वीडियो रिव्यू की जानिब। आइए मिलकर देखते हैं बच्चों का खबरनामा। खबरनामा चलो आओ जल्दी से बाहर आ जाओ, मैं आपके लिए कुछ खाने के लिए लाई हूँ। अरे वाह, मुझे तो वैसे ही बहुत भूख लग रही थी। तुम तो इतना खाने के बाद भी भूखी ही रहती हो। ओ, तुम्हें भी भूख लगी है। अरे अरे भूखी कहीं की, मुझे भी खाने दो। मेरा पैर। अब आराम से। पागल मुर्गे, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। रुक जाए आफिया, आप क्यों तंग कर रही है इस बेचारे मुर्गे को? देखिए कितनी बुरी तरह हाँप रहा है ये बेचारा। ये देखे, उससे मेरे पैर पर कितनी बुरी तरह मारा है। मैं तो इसे नहीं छोड़ूंगी। आफिया मेरी बात सुने, इतना गुस्सा करना ठीक नहीं है। भले ही आप में मुर्गे से बदला लेने की ताकत है, लेकिन आप सब्र कीजिए और अपने गुस्से पे काबू रखें। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ताकतवर तो वो है जो गुस्से के वक्त अपने आप को काबू में रखे। माशाल्लाह आपी, आपने तो बहुत प्यारी हदीस पाक बताई है। अब मैं मुर्गे से बदला नहीं लूंगी। हाँ, शुक्र बच गया। हारने के लिए तैयार है आरिस भाई। हाँ, मैं और हार जाऊँ ऐसा हो ही नहीं सकता। अभी पता चल जाएगा। 1 2 3 स्टार्ट। ये चीटर कहीं के। अरे हटो। अरे रुके शारिक भाई, ऐसा ना करें। देखा मुझे धक्का देने का अंजाम। ये क्या किया, उस पर पानी फेंका? अब मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। ये क्या कर रहे हैं शारिक भाई? छोड़े छोड़े साथ भाई, इन्होंने पहले मुझे चीट किया, फिर मुझ पर पानी भी फेंका। मैं इनसे बदला जरूर लूंगा। आ, आ, मुझे बचाएं साथ भाई। शारिक भाई रुकें, इतना गुस्सा ना करें। ठीक है हारिस भाई से गलती हुई है, लेकिन गलती को माफ कर देना और गुस्से को काबू में रखना असल ताकत है। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ताकतवर तो वो है जो गुस्से के वक्त अपने आप को काबू में रखे। ठीक है साथ भाई, मैंने हारिस भाई को माफ किया। माशाल्लाह। हाँ, शुक्र बच गया। जज़ाक अल्लाह साथ भाई। हारिस भाई, चीटिंग करना अच्छी बात नहीं, आइंदा ख्याल रखिएगा। ठीक है साथ भाई। साथ भाई हमें भी हदीस पाक याद करवा दे। जी बिल्कुल, मेरे साथ पढ़ें। ताकतवर तो वो है, ताकतवर वो है जो गुस्से के वक्त, जो गुस्से के वक्त अपने आप को काबू में रखे, अपने आप को काबू में रखे। इसके साथ ही हम आपको दिखाने ले जा रहे हैं एक खाका जिसका नाम है नन्नू उस्ताद, जिसे देखकर आप एंजॉय भी करेंगे और बहुत कुछ सीखेंगे भी। तो आइए चलकर देखते हैं बच्चों का खबरनामा। खबरनामा नमाज पुल सिरात का नूर है। नमाज अल्लाह पाक की पसंदीदा इबादत है। नमाज जन्नत में दाखिल करने वाली है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। इसहाक भाई, मैं दिन भर में कितनी मर्तबा दुरूद पाक पढ़ूं? वैसे मैं 100 बार पढ़ता हूं। माशाअल्लाह, इससे ज्यादा पढ़ना और बेहतर है। तो मैं 400 बार पढ़ूंगा। इससे ज्यादा पढ़ना और बेहतर है। अच्छा, तो फिर मैं 500 बार पढ़ूंगा। बहुत खूब, और इससे ज्यादा पढ़ना और बेहतर है। फिर आप ही बताएं मैं कितना दुरूद पाक पढ़ूं? बेहिसाब पढ़ें, ज्यादा से ज्यादा पढ़ें, क्योंकि इसकी बहुत सारी बरकतें हैं। हदीस पाक में है, हजरत उबई बिन काब रदियल्लाहु अन्हु ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आप पर बहुत दुरूद पढ़ता हूँ, तो दुरूद के लिए कितना वक्त मुकर्रर करूँ? फरमाया, जितना चाहो। मैंने कहा, चौथा हिस्सा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितना चाहो, लेकिन अगर दुरूद बढ़ा दो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। मैंने कहा, आधा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितना चाहो, अगर दुरूद बढ़ा दो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। मैंने कहा, 2/3 यानी 2/3? तो फरमाया, जितना चाहो, लेकिन अगर दुरूद बढ़ा दो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। तो मैंने कहा, मैं सारा वक्त दुरूद ही पढ़ता रहूँगा।
तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तब तो तुम्हारे गमों को काफी होगा और तुम्हारे गुनाह मिटा देगा। सुभान अल्लाह, इंशाल्लाह मैं भी ज्यादा से ज्यादा दुरूद पाक पढ़ने की कोशिश करूँगा। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। रब सब में वक्त हुआ है हमारी सबसे आखिरी रिपोर्ट का, जिसमें हम आपको अहम शख्सियत के बारे में बताएंगे। तो आइए चलकर देखते हैं हमारी रिपोर्ट। बच्चों का खबरनामा, खबरनामा। इस्लामी साल के पहले महीने मुहर्रम शरीफ में भी आराज का सिलसिला होता है, और आज मैं जिनका जिक्र आपके सामने करने लगा हूँ वो अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे शहजादे हजरत इब्राहिम रदियल्लाहु अन्हु की अम्मी जान हैं। आप रदियल्लाहु अन्हा का नाम मारिया है। इस्लाम कबूल करने से पहले आप मिस्र में रहा करती थी। मिस्र के बादशाह के हुक्म पर आप रदियल्लाहु अन्हा को प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया गया। अल्लाह पाक के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत इस्लाम पर आप रदियल्लाहु अन्हा ने इस्लाम कबूल किया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप रदियल्लाहु अन्हा से बहुत मोहब्बत फरमाया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मारिया रदियल्लाहु अन्हा को एक अलहदा घर भी अता फरमाया। आप रदियल्लाहु अन्हा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहजादे हजरत इब्राहिम रदियल्लाहु अन्हु की अम्मी जान हैं। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु और हजरत उमर फारूक रदियल्लाहु अन्हु भी आप रदियल्लाहु अन्हा का बहुत एहतराम किया करते थे। हजरत मारिया रदियल्लाहु अन्हा की वफात 16 हिजरी को मुहर्रम शरीफ के महीने में हुई। हजरत उमर फारूक रदियल्लाहु अन्हु ने आप रदियल्लाहु अन्हा की नमाज जनाजा पढ़ाई। आप रदियल्लाहु अन्हा की मुबारक कब्र जन्नतुल बकी शरीफ में है। अल्लाह पाक की आप रदियल्लाहु अन्हा पर करोड़ों रहमतें हों और आपके सदके हमारी बेहिस्सा मगफिरत हो। आमीन। विजाहिन नबी नमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब तक के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले एपिसोड में। मजीद खबरों और ढेर सारी मालूमात के लिए देखते रहिए बच्चों का खबरनामा, और अच्छी तरबियत और दीन इस्लाम की नॉलेज हासिल करने के लिए देखते रहिए किड्स मदी चैनल। अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिए, और अब हमें इजाजत दीजिए। फी अमानिल्लाह। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बच्चों का खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, खबरनामा, बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया, आ गया।